सर्दी खांसी और जुकाम व गले में खारिश होने पर बस एक बार लेने से हो जाएगी दूर। नमस्कार दोस्तों, सर्दी खांसी और जुकाम का होना एक आम बात है, लेकिन ठंड के मौसम में हल्की सी भी लापरवाही हमें इसके चपेट में ले आती है। और बार बार दवाई खाने के बावजूद भी अगर आपका सर्दी जुकाम कफ दूर नहीं हो रहा है या फिर इसकी चपेट में आप बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो ये उपाय आपके लिए है। और दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि ये जो उपाय है ये आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी और जुकाम जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो चलिए ये जानते हैं कैसे इसे बनाना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है। इस उपाय को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम इस्तेमाल करेंगे पानी का। दोस्तों, आपको यहाँ पर 2 गिलास पानी ले लेना है और इसके बाद हम यहाँ लेंगे 1 चम्मच जीरे का। दोस्तों, जीरा सर्दी और जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ यह आपको सिर दर्द और बंद नाक को खोलने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों, आपको यहाँ जीरे का पानी तैयार करना है। इसके लिए आपको 2 गिलास पानी में 1 चम्मच जीरे को उबालने के लिए डालना है और इसे तब तक उबालना है जब तक 1.5 गिलास ना हो जाए। और 1.5 गिलास पानी हो जाने के बाद आप इसे छान लीजिए और इसका पानी अलग कर लीजिए। इसके बाद आपको पानी कुछ ऐसा दिखेगा। दोस्तों, अब हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी के पत्तों का। तुलसी के पत्तों में दोस्तों सबसे ज़्यादा औषधीय गुण पाए जाते हैं और ये हमारे सर्दी जुकाम और खांसी जैसी समस्याओं के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपको 7 से 8 तुलसी के पत्ते ले लेने हैं और इन्हें अच्छे से साफ़ कर लेना है। इसके बाद आपको इस पानी को फिर से उबालने के लिए रखना है और उसमें ये जो तुलसी के पत्ते हैं आपको इसमें डाल देना है। इसके बाद दोस्तों हम लेंगे अदरक को। दोस्तों, अदरक जो है हमारे शरीर में ठंडक को निकालता है और शरीर में गर्मी करता है, जिससे हमें सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से बचने में फ़ायदा होता है। यहाँ पर आपको अदरक को कद्दूकस कर लेना है और इसका 1 चम्मच अदरक आपको इस काढ़े को तैयार करने के लिए इसमें डाल लेना है और अब हम इसे धीमी आंच में गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। और जब ये 1.5 गिलास पानी गर्म होने के बाद 1 गिलास रह जाएगा और इस पानी को छान कर अलग कर लेना है। अब हमारा काढ़ा अच्छे से तैयार हो चुका है। दोस्तों, इस काढ़े में हल्की मिठास लाने के लिए इसमें हम शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद दोस्तों मिठास लाने के साथ साथ हमारे गले में अगर किसी प्रकार की खारिश या जकड़न हो, इसे ख़त्म करने के लिए फ़ायदा करता है। यहाँ पर आप अपने स्वाद के अनुसार 1 से 2 चम्मच शहद का प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान रखिए दोस्तों, जब ये काढ़ा गर्म हो तभी आप इसमें शहद को मिलाइए ताकि ये अच्छे से घुल जाए। तो देखते हैं आपको इसका इस्तेमाल कैसे और कब करना है। इस काढ़े का इस्तेमाल दोस्तों दिन में आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसका प्रयोग सुबह करेंगे ये आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। आपको इसे लेते समय ध्यान रखना है कि इस काढ़े को लेने से 1 घंटे पहले कुछ नहीं खाना है और इसको लेने के 1 घंटे बाद भी आपको कुछ नहीं खाना है। आपको इसे सिर्फ 1 गिलास ही लेना है। और अगर आपको बंद नाक की समस्या है या सांस लेने में दिक्कत होती है तो आप 2 से 3 गिलास पानी में 1 चम्मच जीरा और 4 से 5 लौंग गर्म करने के लिए छोड़ दीजिए। और जब ये पानी उबलकर आधा हो जाए तब आप उस पानी को छानकर भाप लीजिए। ऐसा करने से आपको बंद नाक को खोलने में बहुत फ़ायदा मिलेगा। नुस्खे के पहले इस्तेमाल से ही आपको सर्दी खांसी और कफ जैसी समस्या में काफ़ी राहत देखने को मिलेगी और पुरानी से पुरानी खांसी जुकाम कफ और गले में दर्द जैसी समस्याएं इसके लगातार इस्तेमाल से पूरी तरह से दूर हो जाएगी। तो आपको अगर ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने उन दोस्तों में भी शेयर कीजिए जिनको ये समस्या है। और दोस्तों, साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।